हेलो फ्रेंड्स, आज हमारे पास गाड़ी आई थी वेन्यू BS6 जिसमें आप सुन सकते हैं इंजन की आवाज़। ये जो आवाज़ आ रही थी हमारी गाड़ी के इंजन के अंदर से आ रही थी अब नॉर्मल। तो हमने ज़्यादा टाइम न लेते हुए उसका चैम्बर खोला। चैम्बर खोलने के बाद हमने इसके पीस वगैरह चेक करी, जिसे हम बोलते हैं मेन बिगिन वगैरह। तो हमने जो क्रैंक के बैरिंग है वो हमको ख़राब मिला सिलेंडर नंबर 2 का, और बाकी हमारे जो थे सारे सही थे। तो हमने सिलेंडर नंबर 2 का बिगिन चेंज करा और उसके बाद गाड़ी की जो प्रॉब्लम थी वो सॉल्व हो गई। वीडियो पसंद आया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, फॉलो करें, कमेंट करें।